साथ मैं हूं ममता सिंह। तो चलिए शुरुआत करेंगे आज की कुछ खास बड़ी खबरों से। रुदौली के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बना आवारा कुत्तों का डेरा, मरीज की जगह सोता नजर आ रहा कुत्ते का सोते हुए वीडियो सोशल मीडिया पर हो रहा वायरल। इमरजेंसी वार्ड में आराम फरमा रहा कुत्ता। रुदौली के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बना आवारा कुत्तों का डेरा, मरीज की जगह सोता नजर आ रहा कुत्ते का सोते हुए वीडियो सोशल मीडिया पर हो रहा वायरल। इमरजेंसी वार्ड में आराम फरमा रहा कुत्ता। ब्रेक के बाद फिर से हाजिर होंगे ऐसी कुछ खास बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।